अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपको बहुत ही मज़ेदार, ठंडी, मीठी और खुश ज़ायका टिक्कियाँ बनाने का तरीका बताऊंगा। सिर्फ एक टिक्की चूसने से पुरानी शदीद खांसी भी फौरन खत्म हो जाएगी। इसके अलावा गले की खराश, टॉन्सिल्स, मौसमी नज़ला जुकाम, सांस लेने में तकलीफ, सब कुछ सिर्फ एक गोली चूसने से ठीक हो जाएगा। तो आइए सीखते हैं गोलियां बनाने का तरीका। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। वीडियो पसंद आए तो थम अप कर दें। टिक्कियां बनाने के लिए जो अज्जा चाहिए वो नोट कर लें। 7 मुलट्ठी 20 ग्राम। 7 मुलट्ठी को ग्लिसरीन भी कहते हैं। दरअसल ये मुलट्ठी का खुश्क किया हुआ रस है जो पंसार की शॉप से स्याह रंग के टुकड़ों की सूरत में मिलता है। 10 अदद मुनक्का के दाने। इस्तेमाल करने से पहले बीज निकाल लें। ये आपको किसी भी अच्छे स्टोर से मिल जाएंगे। गाजर के बीज 10 ग्राम, सौंफ 10 ग्राम, अलसी के बीज 10 ग्राम, पेपरमेंट टेबलेट 2 से 3 अदद। ये आपको किसी भी हर्बल मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगी। अब तमाम अज्जा को बताई गई मिकदार के मुताबिक ग्राइंडर में डालकर पीस लें। 7 मुलट्ठी और मुनक्के की वजह से ये तर पेस्ट बनेगा। अब इसकी कम से कम 20 टिक्की नुमा गोलियां बना लें। अब जब भी खांसी हो, सांस लेने में तकलीफ हो या फिर मौसमी नज़ला जुकाम हो तो सिर्फ एक टिक्की चूसने से आपका गला, नज़ला, खांसी, बलगम से साफ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। हस्बे ज़रूरत या फिर दिन में 3 बार इस्तेमाल करें। न सिर्फ आपकी खांसी ठीक हो जाएगी बल्कि मुंह से बहुत ही अच्छी महक भी आएगी। अगर आप तर या खुश्क खांसी का शिकार हैं तो इसे जरूर इस्तेमाल करें। नाजरीन, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। मजीद अच्छी और म्यारी वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज।